एवरीवन, तो आपने कभी कॉइन पे स्लाइम बनाई है? अगर बनाई है तो डू टेल मी इन द कमेंट बॉक्स। और सबसे पहले हमने इसमें ग्लू घेरी है, ग्लू के बाद हमने कलर घेरा है एंड दैट्स टोटली ऑप्शनल। आप अपना फेवरेट कलर कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताएं। देन इसमें हम बोरेक्स घेरेंगे एंड उसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये था आज हमारा लास्ट डे स्लाइम चैलेंज का। हम ऐसे ही चैलेंज लाते रहेंगे एंड आवर नेक्स्ट चैलेंज इज क्यूट स्टेशनरी आइटम। तो उसके लिए भी आप बेल आइकन को प्रेस करके रखना एंड सब्सक्राइब तो कर ही देना। सो हमारी स्लाइम रेडी है एंड या